हेलो गाइस, वेलकम टू ऑटोटेक। आज हमारे पास BMW GT आई है। पूरी सर्विस करना है इसकी। न्यू पार्ट्स आ गए। ये ऑयल फिल्टर हो गया, ये एयर फिल्टर हो गया, ये ऑयल हो गया। एसी फिल्टर सही है अपना, तो चेंज नहीं करेंगे। ये सारे पार्ट्स रिमूव करेंगे। अभी न्यू पार्ट्स लगाएंगे अपन। हमारे शादाब भाई है सर्विस राइट रिमूव करने के लिए। रिसेट हो गया, ये देखो ओके लिख के आ गया।